أحسن تدبير الخلق الذي خلق كل شيء فقدر الذي خلق فهدى وقدر الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا نسلم ونصلي على سيد المنيرا شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الكائنات ونشهد أن سيدنا وسندنا وإمامنا وإمام الكائنات سيدنا محمودنا سيدنا مقصودنا سيدنا مطلوبنا منظومنا معصومنا مخدومنا معلومنا محمدا بأحمد محمدا بمحمود محمدا بحمد بحمود محمدا بحمد بحماد محمدا بحمد بتمهيد توحدا تجبرا بتكبر الحق أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله الحمد لله أولا وآخرا
الحمد لله ذاكرا وشاكرا وصابرا والحمد لله رب العالمين. الله جل جلاله نے قرآن مقدس دے اندر جتنے قسم دے احکام امت واسطے لازم اور ضروری قرار دیتے ہیں، ہر عمل اور ہر نیکی وچ اللہ نے قرآن مقدس دے اندر شرط رکھی ہے کہ او نیکی اور او عمل اور او اچھائی اس وقت تک اللہ دے دربار وچ نیکی اور اچھائی اور عمل بن کے پیش نہیں ہو سکتی جب تک اس عمل دے اندر روح موجود نہ ہو. جیویں انسان دے زندہ رہن واسطے انسان دے جسم واسطے روح دا ہونا، بولو، روح تو بغیر جیویں جسم ایک دھڑ ہے، بے جان دھڑ ہے، بت دی ماند ہے، اس وچ کوئی حس نہیں، کوئی حرکت نہیں، کوئی اٹھن نہیں، کوئی بیٹھنا نہیں، کوئی کھاونا نہیں، کوئی پیونا نہیں، کوئی چلنا نہیں، تے کوئی ایک گل آخر اچ کرنی، کوئی سننا بھی کوئی نہیں. جیویں روح تو بغیر جسم ایک دھڑ ہے، اس وچ کوئی حرکت تے جان نہیں ہوندی، انہیں بندے دی نیکی تے عمل وچ بھی اللہ نے ایک روح قرار دیتی ہے. اگر او روح اس عمل وچ موجود ہے تا او عمل کار آمد ہے، او عمل اللہ دے دربار وچ جاندار ہے، او عمل اللہ دے دربار وچ شاندار ہے. اگر اس عمل وچ روح نہیں پیدا ہوئی تو پھر جتنا بڑا عمل کیتا ہے، اللہ نے قرآن پاک وچ دسے ہے کہ دن قیامت دے او دا عمل اونوں نظر نہیں آونا. ہبا ام منصورا، جیویں تیز جکھڑ تے انہیر چل جاوے، اس تیز آندھی وچ جیویں ریت دا ڈھیر لگا ہووے تے ذرہ ذرہ اڑ کے بکھر کے منتشر ہو جاندا ہے، انہیں بندے دا دنیا دے اندر ڈھیر عملاں دا اس روح دے نہ ہون دی وجہ تو ضائع تے برباد ہو جاندا ہے. اللہ دے دربار وچ اس بندے دی ایک نیکی بھی نہیں پہنچدی. نماز بغیر روح دے، روزہ بغیر روح دے، حج زکات قربانی بغیر روح دے اگر بندہ کر رہا ہے تو جیویں بغیر روح دے جسم کسے کام دا نہیں، انہیں بغیر روح تو اس دا او عمل بھی کسے کام دا، کسے کھاتے دا، بولو تو صحیح. ایک بندے دا باپ 100 سال زندہ رہندا ہے، وہ دے جسم وچ روح ہے، وہ اس دے گھر دا وارث ہے، اس گھر دے اندر وہ سردار ہے، ساری اولاد دا باپ ہے، بیویاں دا خاوند ہے، توجہ ہے، 100 سال تک ٹکے رہے، کسے نو گھر وچوں کڈھن دی جرت نہیں، طاقت نہیں. اگر روح نکل جاوے تا بیٹے بھی آ دن جلدی کرو دفن کرو، بیوی آکسی جلدی کرو دفن کرو، دیر نہیں ہونی چاہی دی. رشتے دار جتنی محبت کر سن آکسن جلدی کرو. اگر پیر مر گیا ہے تو مرید کے آکسن پیر ٹکے رہے، اسی دی زیارت کر دے رہا، یہ اپنے گھر وچ رہے، آستانے وچ رہے، اپنے دربار وچ ہوے، نہ
पीर मर गया तां भी जल्दी करो दफन करो, क्यों? हुण रूह निकल चुकी है, इस पीर दा धड़ किसे काम दा नहीं, किसे वली दी रूह निकल जावे उसनु भी दफन करना है, जे नबी दी रूह निकल जावे तां भी दफन करना है, क्यों? जो हुण काम खत्म हो गया, काम के हो गया, काम हा सारा रूह नाल, रूह जिस्म च मौजूद है नमाज पढ़, रूह जिस्म च मौजूद है रोजा रख, रूह जिस्म च मौजूद है कन्ना ते आसान दी आवाज आई है, किथे आ? नहीं नहीं मस्जिद तो नहीं आवना, पाबंदी लगी हुई है, घर च नमाज पढ़नी है, तवज्जो है, आसान सुन लई नमाज बा जमात अदा कर मस्जिद च, ए उस टाइम हुक्म है जदों जिस्म च रूह मौजूद है, अगर रूह मौजूद नहीं घर विच जिस्म अजे तक मौजूद है दफन नहीं होया तावी उस वास्ते हुक्म मस्जिद च आवण दा, नमाज पढ़न दा, रोजे रखण दा, हज करण दा, तिलावत करण दा, सजदे करण दा, रकू करण दा कोई हुक्म नहीं। वाबुद रब्बा का इबादत कर अपने रब दी, हत्ता यातिया कल यकीन, कदों तक करनी है रब्बा दस तो सही, कदों तक करता रवा, नमाजा तो नहीं मुकदिया, रोजे भी नहीं मुकदे, रोजे मुड़ के साल बाद आए खलन, नमाज हर दो चार घंटे बाद फिर आ गई, हज साल बाद फिर आ गया, कुर्बानी साल बाद, कदों तक करा? रब ने फरमाया हत्ता यातिया कल यकीन, जदों तक जिस्म च रूह ही सब कुछ करदा रहे, जदों तेरी रूह निकल जावे सारिया चीजा, हुण कबर च नमाजा नहीं पढ़वावणियां, हुण कबर च रोजे नहीं रखवावणे, हुण अल्लाह दा नां आराम करन दिओ, बजुर्गां नूं आराम करन दे कबर विच, हुण रोजे ना रखावी, हुण नमाजा वास्ते ना आखी, क्योंकि हुण ओ चीज चली गई है जिस नाल नमाज दा हुक्म आया ही, जिस वजह नाल रोजे दा हुक्म आया ही। अल्लाह अकबर, आदम दा वजूद अल्लाह बनाया, आदम अलैहि सलाम दा वजूद ढांचा बदन तैयार हो गया, अजे तक रूह कोई नहीं, जब तक रूह अंदर नहीं आई अल्लाह फरिश्तियां नू अदब और तजीम दा सजदा भी नहीं कराया। जे रूह तो बगैर अगर तजीम ते इज्जत दा सजदा करावा तो लोग कल नू कबरां ते सजदा ना करें, बुत्तां दे अगे ना झुक जावें। अल्लाह दसना चाहता हा कि फरिश्तियां नू भी हुक्म तजीम दा उस टाइम दिता है, उस जदू लियादम आदम नू सजदा करो, कदू करो? फाइजा अल्लाह अकबर, अल्लाह करीम फरमाते वन फाख तो फी है मेर रूह ही, जदू मैं अपना अमर पाया रूह दाखिल की थी, उस तो बाद आख्या उस जदू हुण सजदा करो। गल समझ आ रही है? कुर्बानी का मौसम आ रहा है, मैं फलसफा कुर्बानी का बयान करना चाहता कि अल्लाह ने जितने अमल कुरान पाक विच बयान किए कि मुसलमान बंदा नमाज पढ़, रोजा रख, हज कर, जकात दे, सजदा कर, रकू कर, तहज्जुद पढ़, सदका कर, नेकी कर, फला कम कर, फला कम कर, मगर जेड़ा हुक्म भी दिता है आखिर अल्लाह फरमाया लअल्लकुम तत्तकून, ये अमल उस वक्त तक कबूल नहीं होना
जब तक इस अमल च तकवे की रूह पैदा ना हो। हर अमल की रूह का नाम क्या है? जोर नाल बोले सो तां गल बरसी। हर अमल की रूह का नाम क्या है? तकवा। कुरान पाक का मुतालिया कर, इंशाअल्लाह तेनों ये मसला समझ आ जासी। मगर आसी कुरान पाक विचों, होर किसी किताब विचों ये समझ नहीं आ सकता, क्योंकि हर मसले का मरकज अल्लाह कुरान बनाया है। दीन दी असास और बुनियाद भी है तो कुरान है, और हलाल बयान किया तो कुरान ने किया है, किसी चीज के हराम होवन का ऐलान किया तो कुरान ने किया है। तद अल्लाह पाक ने कुरान पाक के अंदर ऐलान करके फरमाया, ओ लोगो जितनिया इबादतां तुसा कर रहे हो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। रोजे तुहाडे ते फर्ज हैं, तुहाडे तो पिछलियां ते भी फर्ज हैं। अल्लाह करीम फरमांदा है, जिन्हां ते रोजे फर्ज कीते ने उन्हां सारियां नूं आखे हा अपने रोजे विच रूह पाओ तकवे वाली। उबदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। इबादत करो अपने परवरदिगार दी। तवज्जो है, जिसने तुहानू पैदा किया है, तुहाड़े प्यो दादे नू पैदा किया है, ओदी इबादत क्यों इबादत करो? लअल्लकुम तत्तकून। इबादत इस वास्ते करनी है ताकि इबादत च रूह तकवे वाली पैदा हो जाए। अगर तकवे वाली रूह इबादत च नहीं, इबादत इबादत नहीं, नमाज च नहीं, नमाज नमाज कोई नहीं, रोज़ा रोज़ा कोई नहीं, हज हज कोई नहीं, कुर्बानी कुर्बानी कोई नहीं, सजदा सजदा कोई नहीं, रकू तेरा कोई रकू नहीं, जब तक उस रूह पैदा ना होवे। बोलो हुण पता करना है भी तकवे वाली रूह केड़ी है। हर शायद पता करना पैसी तावन के इल्म होसी जागदे पे हो। खैर ते शर दी जदू तमीज हो जावे, यानी खैर केड़ी चीज का ना है ते शर केड़ी शह का ना है, तौहीद किस का नाम है, शिरक किस का नाम है, सुन्नत किस का नाम है, बिदत किसका नाम है, बुराई किसका नाम है, नेकी किस चीज का नाम है। जदू दिल च इस फर्क का इम्तियाज का इल्म आ जावे, पता चल जावे, शिरक नाल नफरत होवे, तौहीद नाल मोहब्बत होवे, इसका नाम है तकवा। इसका नाम क्या है? तकवा है। पता चल जावे ए झूठ है, पता चल जावे ए सच है, झूठ नाल नफरत सच नाल मोहब्बत, इस चीज का नाम तकवा। पता चल जावे ए चीज हलाल है, कुरान ने इसनू हलाल आख्या है, फलानी चीज नू कुरान ने हराम आखे है, तिजारत नू कुरान हलाल आखे है, सूद नू कुरान ने हराम आखे है। जदू इस चीज का पता चल जावे, तेरे दिल च इस चीज का इम्तियाज पता हो जावे, इल्म हो जावे, फर्क का पता चल जावे, हुण हलाल नाल ते तिजारत नाल के आउणा है मोहब्बत, सूद नाल नहीं जी बिजनेस है, प्रॉफिट है। तवज्जो है, ये केवे ये प्रॉफिट है, ये बैंक दे प्राइस हैं, ये बैंक दे बॉन्ड हैं। तवज्जो है, अल्लाह अकबर। सूद दे ना इस मुसलमान तब्दील करके खादा है, जमा कीता है। तवज्जो है, कारोबार की शकल सूद कीतस, तिजारत की शकल सूद कीतस, जिस अमल नाल सूद का माल कट्ठा कीतस और जमा कीतस,
इस दे अमल तकवे की रूह खत्म हो गई है। हुण सूद आले पैसे नाल जदू कपड़ा पाया ही, सूद आले पैसे नाल रोटी खाई शरबत पीता ही, हुण सूद आले पैसे नाल जिस्म दी परवरिश कीती। मेरा नबी फरमांदा है जे तू हुण आके सजदा करे ते जब तक इस हराम दा असर तेरे जिस्म च है उस वक्त तक तेरे अमल च रूह पैदा नहीं हो सकती। लिहाजा तेरा अमल 40 दिन तक एक लुकमे दा असर रहंदा है। कितने दिनों तक? 40 दिनों तक एक लुकमा हराम दा चलिया जावे ते उहदा असर मौजूद रहंदा है। इत्थे तक गल नहीं पता नहीं कोई हो रहे, असा एक लुकमे नू पिटदे पाया, इत्थे तो सारा आवा दा आवा ही बिगड़ चुका है, इत्थे तो सारा निजाम ही गड़बड़ हो चुका है। रात दिन रज रज के खावना, रात दिन इहो मशगल है, इसे सूद के इकट्ठ नाल इसे पैसे नाल सारा काम हो रहा है, इसे नाल सारा कारोबार हो रहा है, बिल्डिंग बन रही है इसे पैसे नाल, वड़ी कोठी बनाई है सूद के पैसे नाल। जब कोठी तैयार हो गई है सुनहरी तख्ती जाके आदा है, तवज्जो है पेंटर नू आदा है गोल्डन कलर च लिख हाजा मिन फाजले, हाजा मिन फाजले रब्बी। वल कोई बंदा सियाणा तलू गुजरिया ना, वो जिथे लिखा खला ना हाजा मिन फाजले रब्बी, वो बंदा जानता ही ये बंदा तो फराडी है, ये चक्री है, सूद दे पैसे जमा किते, ये फजल कित्थों है? उस तलू लिखे हाजा मिन कस्बे ठगी। दुए दिन तलू लोग पड़े उत्तू फजले रब्बी तलू ठगी। ये सारा ठगी का माल कट्ठा करके इस कोठी बनाइए, और दुनिया ते जदू तेनू इतनी जिल्लत मिलनी है ते आखरत की जिल्लत दा बंदा सोच ही नहीं सकता कि उस दिन क्या अंजाम होना है, और किस तरह तू रब नू मुंह विखासे, और किस तरह रब के दरबार पेशी तेरी होनी है, और किस तरह रब के दरबार हाजिर होनी। तू अल्लाह कुरान पाक हर अमल दी रूह किस चीज नू आखे? तकवे नू आखे। देख अल्लाह करीम खुद ऐलान फरमा रहा है कि जदों कोई अमल हो सी उहदे पिछे जोर और उहदे पिछे ताकत जिहड़ी होवनी वह तकवे दी होवनी है। अगर तकवे वाला जोर ते ताकत मौजूद नहीं उस अमल च कोई जोर नहीं होना, उस अमल दे अंदर कोई मकबूलियत का शायबा नहीं होना, वह अमल रद्द होना है और वह बंदा खुद मरदूद मिनल्ला हो बनना है। तां अल्लाह पाक ने फरमाया जदों कोई अमल करन लगे उस अमल दे अंदर तकवे वाली रूह का ख्याल पहले पैदा करना है। अगर ये ख्याल पहले पैदा हो गया तो फिर तेरा अमल अल्लाह दे दरबार चाहे छोटा है, चाहे बड़ा है, चाहे सगीर है, चाहे कबीर है, मामूली जी अमल भी कीता ही तो वो अमल इंशाअल्लाह तेरी नजात वास्ते काफ़ी होना है। अल्लाह अकबर कबीरा। तो अल्लाह पाक ने जदों मुसलमान बंदे नू वाज कीता है उस वास दे अंदर भी मुसलमान नू इह गल कीती या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह हक्क़ तुकातिही وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ। ओ ईमानदार बंदा, ओ ईमान कबूल कर घिनण वाला बंदा, मैं तेरे नाल गल कर रहा ते तेनू एक आवाज कर रहा और जरूरी गल तेरे नाल करना चाहना। या अय्युहल्लज़ीना आमनू
अल्लाह कितने प्यार नालक है। मेरे ख्याल कुरान पाक के 86 दफ़ा आया है। अल्लाह पाक ईमानदार मुसलमान बंदे नाल जदों कोई गल कीते ते आखे आमन या अय्युहल्लज़ीना आमनु ओ ईमानदार बंदा जेड़े तरीके नाल तू मैं अल्लाह दी जात नू मन ले आई जेड़े तरीके नाल मेरी जात ते यकीन पैदा कर छोड़े आई हुण ख्याल करी ख्याल करी अगला अमल आंदा पे आई अगली ने की आंदी पई आई अगला हुक्म आंदा पे आई अगे हुण अमल दे मैदान च जिंदगी गुजारनी आई ईमान ता तेरा आ गया अल्लाह नू मन लिया रसूल नू मन लिया किताबा मन लिया अल्लाह दी तकदीर मन लिया अल्लाह दे फैसले नू मन लिया अल्लाह दी कसा नू मन लिया ए ईमान ता तेरा अल्लाह दे दरबारे च लिखिया गया हुण अल्लाह फरमांदा है गुम मैदान लगना ही अमल दा जेड़े वेले अमल दा मैदान लगे उसले तू के करना इत्ता कुल्ला जदा भी कोई अमल करन लगे पहले तकवा इख्तियार कर लवी के बगैर तकवे दे तेरे अमल दा फायदा होना कोई नहीं बगैर तकवे दे तेरे अमल दा अल्लाह दे दरबार च कोई फायदा कोई नहीं इत्तकुल्ला डर डर के अल्लाह को वक्त गुजारी जेड़ा अमल करन लगे तेरे दिल च उस मालिक दा डर मौजूद होवे उस मालिक दा धड़का ते खौ मौजूद होवे जेड़े वेले मालिक दा डर होवे किस तरह डर होवे तकुल्ला हक्का तो काती ही जिवें तकवे इख्तियार करन दा हक है जिवें डरन दा हक है उन्ने डर के जिंदगी गुजार के आवना तेरा कमे ते जिड़े वेले तू मरसे मुत्तकियां दी लिस्ट च तेरा नाम लिखना मेरा कमे वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून जदू मरे तेरा नाम मुत्तकियां दी लिस्ट च लिखिया पे होवे इस हाल च ना मरी अल्लाह अकबर के तकवे दियां थजियां उड़ा के आवे इस हाल च ना मरी जे कब ईमान कबूल करके जेड़ियां चीज़ां तू मैं मना कीता है सारी जिंदगी ओ करदा रवे जड़िया चीज़ा का हुक्म दिता के करके आवी उन्होंने तू नेड़े भी ना जावे अल्लाह फरमांदा इंज करके ना आवी ताकि दिन कियामत तेनु जिल्लत का मुँह ना वेखना पवे दिन कियामत मेरी मार ते डांट डपट तले ना आवना पवे मेरिया झिड़कों तू बचना चाहता है मेरी मार तू बचना चाहता है मेरी फिटकार तू बचना चाहता है मेरी लानत तू बचना चाहता है मेरी सहमत तू बचना चाहता है तो इत्तकुल्ला ही कोई इलाज है के तकवा दिल च रख के आवी के रख के आवी अल्लाह अकबर। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो कौन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो एक दिन हज़रत उबैय इब्ने काब जड़ा नबी पाक दे दौरे च बड़ा कारी उल कुरान है बहुत बड़ा कारी है इहो जिया किरात करन वाला कारी है जो खुद मुहम्मद पाक आते होंदे उबैय इब्ने काब मैनू कुरान सुनाया कर तेरा कुरान मैं मुहम्मद सुनना चाहना मैनू लज्जत महसूस होंदी है जेड़े वेले तेरी जुबान तो मैं कुरान सुनदा हजरत उबैय इब्ने काब रोवना शुरू कर देंदे हन आदन या रसूल अल्लाह अकराउ अलैका व उनज़िला अलैका मैं किवें कुरान तेरे सामने पढ़ा हालांकि कुरान तेरे सीने नाज़िल होए मैं किवें कुरान तेरे सामने पढ़ा तेरे वजूद ते कुरान नाज़िल होया तेरे बिस्तर ते कुरान नाज़िल होया तू मुअल्लिम बन के आया था कुरान दा
خود قرآن سکھاون والا محمد استاد معلم تے مرشد بن کے آیا تے میں کیویں تلاوت کراں مگر نبی کریم فرماندے کوئی نہ کوئی نہ عبی ابن کعب مینو قرآن سنایا کر او عبی ابن کعب نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندے یار مینو ایک مسئلہ تا دس ایک مسئلہ تا ہاں جے وڈے نو پتہ نہ ہوئے تو چھوٹے کو پوچھنا عیب کوئی نہیں ہوندا چونکہ گل دین دی ہے نبی پاک نے فرمایا جڑا بندہ دین دے معاملے چ شرم کرسی او جاہل رہے ویسی تے جڑا دین دے معاملے سوال کرسی تے پوچھ سی او دین دا عالم بن جاسی دین دے جانن والا بن ویسی اونوں دین دا پتہ چل جاسی ایک بندہ پوچھدا ہی نہیں 80 سال عمر ہو گئی اڑا دے کیویں پوچھا جو نماز مینوں کوئی نہیں آندی میں کیویں پوچھا جو مینوں کلمہ نہیں آندا کیویں پوچھا جو مینوں غسل دا طریقہ دسو اگلا سی چٹی دھوپ تے کیتی ہے 80 سال کیویں نہ آندا رہا ہے اس شرم دی وجہ تو اسے حال وچ مر گیا ہے دین تو دور ہو کے دین تو محروم ہو کے اگر پوچھ لوے ہاں تو اللہ پچھلے گناہ ہی معاف کر دے ہاں تے اگے عمل دی توفیق ہی دے دے وے ہاں پوچھنا چاہی دے ہاں نماز نہیں آندی تو بندہ پوچھے دے جکڑا آئے بے جس گل دا پتہ کوئی نہیں وہ بندہ پوچھ سی تے تاں کسے نو پتہ لگ سی کہ انو نماز نہیں آندی کئی شودے ہی ہو جائے ہوندے ہوندے مسلمان ہیں جے نماز کھڑی ہو ونجے تے جماعت وچ کھلو کے پیچھے تکبیر نہیں آگ سکدے امام سجے وے دعوت کھبے وے دے جو کوئی مسلمان آوے ہاں جڑا تکبیر آکھے ہاں ڈوب کے مرن دا مقام ہے 50 سال دا نمازی ہے تکبیر نہیں آندی ڈوب کے مر ونجن دا مقام ہے بیٹا پیدا ہو گیا ہے گھر وچ خوشی پیدا ہو گئی ہے ہاں جی بیٹا ہوئے بڑی خوشی ہوئی ہے لوگا رنگ دیاں پوڑیاں کے سٹین مٹھائی دے ڈبے دیتن مبارکاں دیتن جس مسلمان نو مبارک دے رہے ہیں او مسلمان مولوی ودا لبدا ہے دروازے ودا کھٹکاندا ہے کیوں کان وچ اذان دیوڑی مولوی آوے اس نو کان وچ اذان دیون دا پتہ کوئی نہیں جڑا اپنی اولاد دے کان وچ اذان نہیں دے سکدا اس نماز کیڑی سکھی ہونی اس باقی دین دے معاملات کیویں سکھے ہونے اور کیڑی کیڑی شے تے عمل کر رہے ہونے اس واسطے اے بہت بڑا شرم دا مقام ہے اچھا جاگ دے پے کو ستے پے انہاں گلاں نوں میرے خیال چھوڑ دے وی ہے چونکہ تکلیف ہوندی پئی ہے نا زیادہ تکلیف نہیں دینی چاہیے ویسے گرمی دا موسم ہے یہ تکلیف تانوں کافی ہے جڑا ٹمپریچر 50 تے گیا کھلا ہے جاگ دے پے ہو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماندے ہیں او عبی ابن کعب جڑا قرآن پا کے چلا ہر عمل تو بعد دے تقوا اختیار کرو تقوی علی روح اپنے عمل دے اندر پاؤ اس تقوی دا کیا مطلب اس تقوی دا کیا معنی حضرت عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ نو فرماون لگے امیر المومنین اے دسو کدے توانو کوئی مشکل رستے تے سفر کرن دا وی موقع ملے ہیں کہ کوئی نہ امیر المومنین نے فرمایا یار بڑے موقع آئے جنہ دے اندر بڑے پیچو تاب والے رستے ہیں دے اندر میں نو سفر کرنا پائے گیا انہیں کہ کوئی ایو جیاں سفر بھی کیتا ہوئی جڑی خاردار وادی ہوئے تے جھاڑی ہوئے جڑی جھاڑی نو کنڈے لگے ہوندے اور کنڈیاں وچو تنگ رستہ ہوئے تنگو تاریک رستہ ہوئے تے رستہ بھی ہوئے کوئی ہوے ہور متبادل رہا بھی نہ ہوے اتھوں جے بندے نو گزرنا پے جاوے
वल ओ बंदा के करसी जे तुसा गुजरे आवे तो दसो किवें गुजरे आवे। अमीर उल मोमिनीन ने फरमाया हाँ हाँ यार कई मौके बनवेंदे ने कदे जंगलां दे सखर सफर भी आवेंदे ने झाड़ियां दे सफर भी आवेंदे ने खारदार सफर भी आवेंदे ने पेचो ताबल रस्ते भी आ जांदे ने। मैं एक मौके ते फसया वत के कीते तुसा उन्हें के जनाब मैं अपने बाजू भी कुंज लैन मैं अपने कमीज नू भी साइडां तो कुंज लिया अगों भी कपड़े कलोज किते ने पिछों भी किते ने अपने वजूद नू भी कलोज किता है। बड़े तरीके नाल उस रस्ते चू गुजरिया जो कोई कंडा ना लग वे कोई कंडा ना पुड़ वे ते चुप वे वजूद के अंदर अपने वजूद नू भी बचाया है कंडे तो। कोई कंडा चोले नाल अड़ ना वे जो मेरा चोला फट वे मेरी कमीज ते तहमत नाल कोई कंडा ना अण वे जो मेरी चादर ना फट वे मेरी कमीज ना फट वे पगड़ी नू बचाया है मत कंडा अड़ वन्ये ते पगड़ी तले न ढह पोवे फट ना वन्ये। पगड़ी भी बचाई है कमीस भी बचाया है चादर भी बचाई है ते वजूद भी बचाया है। इंज बचा के बच बचा के विचू विचू मैं निकल गया। हजरत उबैयब ने कहा मुस्करा पैन हजरत उबैयब ने कहा मुस्करा पैन हंस के आखन लगे न हजरत जी जेड़े रस्ते तो तुसा इस तरीके नाल अपने वजूद नू सालिम बचा के निकल गए हो कुरान जेड़े तकवे दा हुक्म दिता है उस तकवे दा इहो मान है उस तकवे दा माना बोलो बोलो इहो माना तकवे दा बनदा है। क्यों शैतान ने अल्लाह दे सामने खलो के आखे आई जेड़े वेले अल्लाह आखे धोरो लानतिया निकल वाई उखरुज मिन्हा फइन्नका रजीम फिटे मुंह तेरा लानतिया मेरा हुक्म नहीं मनिया आदम दी तासीम नहीं कीती। हां जिन ने बशर दी तासीम नहीं कीती लानती बनिया फरिश्तियां ने इंसान दी तासीम कीती मलाइकातुल मुकर्रबीन बन गए अल्लाह दे करीबी बन गए। एक बंदे दी तसीम करन नाल आदम दी इज्जत करन नाल फरिश्तियां नू इज्जत मिली और आदम दी तौहीन करन नाल उस जिन लाइन ते लानती शैतान नू अल्लाह दियां लानतां दे तबक उठवाए गए और अल्लाह फरमाया निकल जा मेरे दरबार चो। निकलन लगे आखन लगे अल्लाह सैया एक कम पै गया तेरे नाल तेरे बगैर हो भी नहीं सकता चलो तेरे दरबार चू वेंदे पै मोड़ के कोई नहीं आवना पर एक काम तो कर रहा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह उसे दा नमक खावे उसे दा नमक हरामी कीती खले ना फरमानी कीती खले मगर दिल च यकीन इतनी पुख्ता है कि एक काम सिवा अल्लाह दे होर किसे पासू नहीं हो सकता। वो तो शैतान तो वध गया है जेड़ा अल्लाह को मायूस हो के कबरां ते गया खला है कि इत्थू काम नहीं होंदा ते इत्थू हो वजना है। वो तो शैतान तो वध गया जेड़ा आदा इंज तो पुत्र नहीं होंदा हजरत को घूचा मराइए वो शैतान दा वड्डा प्यो होया ना जेड़ा अल्लाह को मायूस हो गया छरीटा ते उम्मीद रखी खला है तावीजा ते उम्मीद रखी खला है कबर ते रखी खला है झंडी ते रखी खला है घोड़े तल्लू गुजरल दी पईए घोड़े तल्लू क्यों गुजरी है आखे औलाद नहीं होंदी भल्लड़ तोप क्यों गई है जिस कदे मुंह नहीं धोता आखे उत्थे फेरा लाया ते पुत्र जमया है। सुभान अल्लाह जेदा अपना पुत्र कोई नहीं उस तेनू पुत्र दे छोड़े
जेड़ा आप बे औलाद हो के मरे है, बे नामो निशान हो के मरे है, और तेरी झोली नू भर के गई है, डूब के मर जा, इस कलमा पढ़न तू बेहतर हा के तू अबू जहल हो के मर जावे हा, अबू लहब हो के मर जावे हा, उतबा शैबा फिरौन बन के मर जावे हा, इस्लाम नू बदनाम ना करे हा, जे इस्लाम दा कलमा पढ़े हावी गर्दन कटा देवे हा, सारी जिंदगी बे औलाद हो के मर जावे हा, मगर रब की शिकायत किसे कबर ते ना करे हा, रब की शिकायत किसे पीर दे के लेके ना जावे हा, कि हजरत उत्थू तो नहीं आता हुण तुसा ही कुछ कर सो, हुण तुसा ही कुछ कर सो, ओई आकड़ वेंदा के बादशाह मतलब उत्थू नहीं होया तो साढ़े ते उम्मीदा ला के आया ते तां असा कुछ करन जोगे, हां ते तां साढ़े कोल आया है, तवज्जो है, उस फिरौन नू भी अल्लाह ने ईमान नहीं दिता ना, वरना ओदे कोलो कोई लगा वंजे हाथ ओ आख्या तू उत्थों खाली आया ते मेरे हाथ च के वेखे आई, मेरे पल्ले के वेखे ही मेरा दामन खाली है, जिस दा तू मोहताज है मैं पीर भी उसे दा मोहताज हूं, मैं मौलवी उसे दा मोहताज हाँ, मैं वली उसे दा मोहताज हाँ, मेरे हाथ च कुछ नहीं, वलिल्लाह खजाइनु समावात वल अर्ज, सारे खजाने तबारक अल्लज़ी बियादिहिल मुल्क, उसे दे हाथ च मुल्क ही, उसे दे हाथ च औलाद दे खजाने नहीं, मेरे हाथ च रब्बे काबा दी कसम जे इहा गल सिर्फ मौलवी च करे हा, खावे हा उत्थू जिथू मां दे पेट च खांदा रहा, हाँ अल्लाह फरमांदा है जे मां दे पेट च तेरे रिस्क दा इंतजाम कीता है ते आज तेरे तवीज लिखे बगैर भी तेनू भुख ना मरण दे सही, रोटी खवा के अल्लाह अकबर, जंगल दा सूर ही कदे बाहर आया टैक्स ले चौके चाया होवे उस आख्या होवे अज मैनू रोटी, आज मैं भुखा रह गया मेरा कुछ करो, हा जंगल दे सूर भी रब्बे काबा दी कसम शिकायत नहीं कीती, क्यों जो अल्लाह जंगल दे सूर नू भुखा नहीं सवांदा ते चंगे भोले मौलवी नू कीवें सवा सकदा, अल्लाह फरमांदा है जे तू शिकायत कीती ता जंगल दे सूर तू वध गया है, जे तेरा यकीन होवे हा ते तेरे कदमा तले फरिश्ते अपने पर बिछावे हा, थके पे हो भाई माशाल्लाह या जजाकल्लाह, एक पासू माशाल्लाह ये दूए पासू सोचते पे कि जजाकल्लाह आखा कि माशाल्लाह आखा, जजाकल्लाह दा माना होता है बस थक चुके हैं, माशाल्लाह दा माना होता है अजे तक साढ़े विच है सकत असी कुरान सुन सकते हाँ, हुण के ख्याल है, अच्छा हजरत उबई इब्ने काब रज़ी अल्लाह तआला नु मुस्करा पैन ते मुस्करा के आखन लगन हजरत अमीरुल मोमिनीन इसे चीज दा ना तकवा है, जड़ी चीज तुसा दुनिया ते कीती है शैतान ने अल्लाह नु आखे आई गल याद है, अल्लाह नू आख्या जी उस वे आखे जड़े वे अल्लाह ने उन्हों कट दिता अपने दरबार विचों, वो दरबार चो निकल लगा ते आखन लगा रब्बे अनज़िरनी इला यौमे युबअसून, ए मेरा अल्लाह मैनू जिंदगी चाहिदी है ते लंबी चाहिदी है ते क़यामत तक वास्ते चाहिदी है, ए जिंदगी दा धागा लंबा करना ते जिंदगी दी डोर लंबी करनी, ना किसे नबी दे हाथ च, ना किसे वली दे हाथ विच, ना किसे पीर ते जींदे ते मोए दे हाथ विच, अल्लाह ए जिंदगी दी डोर वधावण वाला तू ए, घटावण वाला तू ए, देवण वाला तू ए, रोक वाला तू वे, अल्लाह तेरे इलावा इख्तियार इख्तदार किसे कोलो कोई नहीं, इस वास्ते मैं जियो जियां भी गुनाहगार हाँ जियो जियां खताकार हाँ तेरा ना फरमाना, लेकिन अल्लाह मैनू एक शह की लोड़ पै गई है, जे तू ना देवे ते मैं कित्थे जावा, जे तू ना देवे याद है जे अल्लाह ना देसी तो लाहौर लगे वैसा,
असा हजरत दाते कोल बन के मंग लै सा, हजरत बरी कोलू लगे वैसा, असा गोलड़े शरीफ लगे वैसा, असा सियाल उत्थे बन के अक्सा सियाल लजपाल उत्थे बन के अक्सा सियाल लजपाल इल सियाल शरीफ नू बन के वाजा मारसा साडा कम उत्थू हो वंजना, जे उत्थू नहीं होवना ते जाप कनाप काके शाह कोलू लगे वैसा, जे उत्थू ना होया बादशाह असा कां वाली सरकार कोलू लगे वैसा, जे उत्थू ना होया लसूड़ी शाह कोलू लगे वैसा, जे उत्थू ना होया ते तालिब शाह कोलू लगे वैसा। उत्थू कोई मुक्कण वाली शह तो है कोई, सवा लख दरबार तो सिरे मुल्तान पे है, जो फिरद्या फिरद्या बंदा आप मर वजे दरबार तो नहीं मुकते, इथों नवया तो उत्थे ते उत्थे ते इत्थे ते इत्थे उत्थे इंज प्या करदा। अल्लाह फरमांदा लख दरबारा फिर लै, लख मजारा चट लै, कम फिर भी मैं करना, कम तेरा वत भी मैं करना। वह एक मिसाल आ गई दी ना वजा माँ आप अच्छा वो पुत्र अपनी माँ नाल भेड़ पिया जान दे लड़ पिया ते नाराज हो गया, आख लगा अम्मा मैं इस कुड़ी नाल शादी करनी है जेड़ी फलाने घर में रही है, वरना मैं शादी नहीं करनी, अगो माँ दिए बचना मुँह तो अपना वेख्या, ओ चन वर्गी कुड़ी है ते तू तवे दा पिछला पास है तेरा ते ओदा पसे च जोड़ भी कोई नहीं, तू किवें ओदे नाल शादी करनी है। आखन लगा माँ मैनू कुकड़ पीर कुकड़ पीर दी कसम ही मैं मर वैसा ही, पर शादी उसे नाल करनी है। माखन लगी बचना मैनू उम्मीद कोई नहीं, क्यों जो तेरा ते ओदा मुखड़ा पसे च मिलदा कोई नहीं, इस वाते मां नू आखन लगा अम्मा वत मैं तेरे घरों निकलिया वेंदा ते तेरे हत्थां दी पक्की। इस गल नू याद रखा है, तेरे हत्थां दी पक्की नहीं खांदा, लिहाजा अम्मा मैं वेंदा पियाई। इवें जुलाई दा महीना आई, 50 सेंटीग्रेड ग्रेड ते दर्जा हरारा थई, 12 बजे दा टाइम ही जड़े वेले निकले माँ तड़प गई। आखिर माँ माँ होंदी है, बेटा जितना ना फरमान होवे, बेटा जितना माँ दा दुश्मन बन वंजे, लेकिन माँ दा दिल तक कदही अपने पुत्र दे खिलाफ नहीं होंदा। उस बत्ती थार अपनी छाती नाल ला के पिलाई आउंदियां ने, इस वते माँ दी ममता तड़प गई है, ए वेंदा पिया दे पैर छुले सवंजने ने, तत्ते टीक डुपारा ते वेंदा पिया ए दे पैरां ते छाले पै वंजने ने, इनू तप ते बुखार चढ़ वंजना है, इसनू किसे ने रोटी थप के इस वेले खवावनी कोई नहीं, नाल भुख भी मर वंजना है। मां सोचंदी है जो पता नहीं मेरा लाल इस वेले केड़े घर च वन के किसनू वन के तंग करे सी। आखिरकार अल्लाह दे दिल च गल सटी है, मां नू ख्याल आया है वैसी तो मासी दे घर होर किस घर च वंजना है। जल्दी जल्दी मां उठदी है तंदूर ते रोटी ला के, जल्दी जल्दी सालन दा डोंगा भर के कपड़े दे अंदर लपेट के नाल हमसाई नू आती है दौड़ के, वंज मेरे पुत्र दे पहुंचन तू पहले मता वंज मेरी भैन नू तंग वंज करे, तत्ते चीन नू पारन और गर्मी दा वेले इसलिए कौन किस नू रोटी पका के देंदे, या रोटी चाई वंज वंज के मेरी भैन नू जल्दी जल्दी च देवी, ओनू आखी तेरा भांजा जड़े वेले आवे चन वर्गो। हाँ पुत्र तो माँ वास्ते पुत्र ही होता है, भावे काला होवे ते भावे हाँ होंदा काला तवे दा पिछला पासा ते आदिए ता गुलाब दा फुल है। सुभान अल्लाह, ये माँ दी ममता होंदी है। जागदे पयो के सुते पयो? आखन लगी जल्दी रोटी पहुंचा ते मेरी मां नु मेरी भैन नु आखी मेरे नाल लड़के आया है।
ते आखे मैं तेरे हाथां दी पक्की नहीं खांदा ते तू तंग ना हालाक नौवीं ते तंग नौवीं ते जेड़े वेले आवे इया गुमू ते मार चलो दा डंग ता गुजर वैसी रोटी पहले पहुंच गई लड़ीखा जवान बाद च पहुंचा बड़े गुस्से ते जलाल नाल मासी दे घर वन के फूके ताणिया बैठे मासी आई दे सदके वन्या कुरबान वन्या मेरा भांजा इस तत्ते वेले किवें आया ते केड़ी मजबूरी नाल घरों निकलिया बस कोई गल नहीं पे करेंदा गुस्से ते जलाल नाल आखन लगा बस मासी मां नाल झगड़ा हो गया मैं आख्या शादी फलाने घर च करसा ते ओदी उत्थों नहीं हो सकती ते मैं उदे नाल भुख हड़ताल करके आ गया के तेरे हत्थां दी भी नहीं खावनी तेरे घर विच नहीं रहना ता आया उसे ले आखन लगी मासी ओ भांजा भुख त लगी आवनी है जिहड़ा दुपहर दे टाइम सफर करके आया होवे पैदल ते गर्मी दा सताया आया भुख त लगी है आखे हाँ हाँ मासी भुख तो डाढ़ी लगी है वो घर गई है अंदर कमरे च वज के चुकेर च हर शे सैट करके उत्ते सालन रख गरम करके ते सेटिंग करके रुमाल पा के वो समझे हुण मेरी मासी मेरे वास्ते नवा इंतजाम किया है वो चुप करके आई है ते अगू रखे ते पढ़दा बिस्मिल्लो हिर रहमान रहीम पिछू मासी जा के खुथी आले पास वादे लख लाना जिस मां नाल लड़ के आया है ता उसे दे पक्की होई है उसे दे हत्था दी पक्की होई तू समझदा मासी दे घरों खांदा पिया मगर खांदा उसे मां दी पक्की पिया जिस मां नाल लड़ के आया है जिस मां तू मायूस हो के आया है रब फरमांदा है जिस दरबार ते चले आ जा जिस कबर ते चले आ जा जिस हजर ते चले आ जा जिस आस्ताने ते चले आ जा पक्की मेरे हत्थां दी खासे तू समझ से हजरत पे देंदा है देवण आला तां मैं होवणा हां जी मैं ओ समझे मासी दी पक्की है पक्की किस दी है मां दे हत्थां दी है ओ उसे दे हत्थां दी पक्की खा के उसे नूं ना भौंकया कर ओदियां शिकायतां ना कीतियां कर ओदे नाल ना लड़िया कर ओदे कोलो मायूस ना होया कर ओदा दरवाजा ना छोड़िया कर शैतान आदा है अल्लाह लड़िया ता खल्ला तेरे नाल पर इरादा इत्थों ही पूरा होवणा है कि जिंदगी के कर लंबी कर अल्लाह फरमांदा जाके याद कर से इन्नका मिनल मुनजरीन जा मैं तेनू ढिल छे दे दी क़यामत तक वास्ते मौत नहीं आवेगी जिंदगी मिल गई हूँ अगू अल्लाह नु आता अल्लाह हूँ अगली गल सुन गए काला फबी इज्जत का काला फबी इज्जत का ए मेरा अल्लाह मैनू तेरी इज्जत दी कसम है मैनू तेरी शान किबरियाई दी कसम है मैनू तेरी ताकत दी कसम है मैनू तेरी इज्जत ते रिफत ते बुलंदी दी कसम है ला कौदन لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين اے میرا اللہ مینوں تیری عزت دی قسم میں دنیا دے اندر جنے ویلے جانا ہے جنہاں دی وجہ تو لانتی بنیا जिन्हां दी वजह तू तेरे दरबार चो निकलिया जिन्हां दी वजह तू तेरी रहमत तो दूर होया जिन्हां दी वजह तू मरदूद मिन अल्लाह दे लका पा के जा रहा ए मेरा अल्लाह मैं के करना ला अकउदन लहुम सिरातकल मुस्तकीम मैं दुनिया ते जाके गुनाह दे कंडे बिछावणे न ओ गल याद रखा है ना हजरत उमर अली मैं दुनिया ते जाके गुनाह दे कंडे विछावणे ने गुनाह दे जाल विछावणे ने उन्ना रस्तियां तू वड़े वड़े मौलवियां गुजरना है उन्हां रस्तियां तो वड़े वड़े पीरां ने गुजरना है उन्हां रस्तियां तो वड़े वड़े मौलवाणियां ने गुजरना है उन्हां रस्तियां तो वड़े वड़े मुफ्ती गुजर सन
कौन गुजर सन? मुफ्ती का ना आवे तो एक मुफ्ती नहीं आता, मत तुसा हिक्के नू समझी खले हो। इत्थे मुफ्तियां दा ढेर लगे पे, जे एक वट्टा पट्टो तो तल्लु जितने निकल सन पगड़ी बधी आ सन। ये कौन है? ये भी मुफ्ती है। हुण मुफ्ती दियां मोहरां लगदियां पईआं, रात नू वंजे तो सवेरे मुफ्ती बन के निकलदा है। इस वास्ते बहु ढेर लगा पे मुफ्तियां दा। इसे रात गुजरना मौलवियां ने, इसे रात गुजरना खतीबा ने, इसे रात गुजरना इमाम ने, इसे रात गुजरना मुक्तदियां ने, इसे रात गुजरनिया नमाजियां ने, इसे रात गुजरनिया हाजियां ते काजियां ने, इसे रात गुजरनिया दाढ़ी वालियां ने। जिन्हां दाढ़ी मुनाई उन्हां दी गल तां ना करां ना, उन्ना मेरे ख्याल उस राह तो कोई नहीं गुजरना। दाड़ी रखी तावी उत्थों गुजरना है, जे नहीं रखी तावी उत्थों गुजरना है। शैतान आदा है, अल्लाह मैनू तेरी इज्जत की कसम है, मैनू तेरे जाहो जलाल की कसम है, जेड़ा भी उत्थों गुजरिया भावे सज्जू गुजरिया भावे खब्बू गुजरिया, ए मेरा अल्लाह मैं सज्जू भी लड़सा, मैं खब्बू भी लड़सा, मैं अगे भी लड़सा, मैं पिछे भी लड़सा, वला ताजी तू अक्सर हम शाकिरीन, जेड़े भी उत्थों गुजर से इला माशाला, जे कोई बच गया इला इबादा का, केड़ा बच गया इला इबादा का, मैनू होमुल मुखलसी, बचना वो है जेनू तू बचा ले से, जेड़ा आपे बचन दी कोशिश कर सी मैं उनू बचन, मुखलिस बनया उनू तो मैं नहीं छोड़ना, ते जेड़ा होया मुखलस ओदे नेड़े मैं वंजना ही कोई। मुखलस तेरी चादर तले आ गया, तेरी पनाह तले आ गया, ते जिस डोले ते बधे होए, जिस गाले च बधे होए कि मैं किस तरीके बच वंजा, शैतान ना मैनू पाए वंजे, मैनू जिन ना पाए वंजे, मेरे घर च ना पाए वंजे, मैं जंगल चू गुजरना है, कब्रिस्तान चू गुजरना है, ते जेड़ा इत्थे बद्धी वदा होया मेरा अल्लाह मैनू तेरी जात दी कसम है ओनू तो मैं कोई नहीं छड़ना, भावे हजार पीरां दे लिखे हुए तवीज बद्धी वदा होया। वो आखदा कि इन्हां दी वजह तो मैनू पनाह मिलनी है, वो बनना चाहता है मुखलिस, उस मुखलिस नू मैं नहीं बचण देवना ते मैं नहीं छड़ना, छोड़ सा उसे नू ते मेरी फेट तू बचना उसे ने है, इल्ला इबादा का मिन हुमुल मुखलसीन, जिनू तू आप अपनी रहमत नाल कज लवेगा। क्या ख्याल है भाई? इस वास्ते इतना तो भाई अपने काम आदिन अमीरुल मोमिनीन, शैतान ने दुनिया ते कंडे बिछाए, गुनाह वाले कंडे बिछाए, किसे पासो हराम दे कंडे, किसे पासो झूठ आले कंडे, किसे पासो फिस्को फजूर आले कंडे, किसे पासो सूद आले कंडे, किसे पासो फराड ते चक्कर आले कंडे, सारे कंडे में विछा छोड़े न, ते जेड़ा भी आए उन्हों टुंचुर लाई, वैसा मेरे कंडे तो बचना किसे भी कोई नहीं, मैं सज्जे पासे भी आ सही, खब्बे पासे भी आ सही, ते अग्गे ते पिछे भी आ सा, ते मैं तेनू होने आ के वेंदा पिया, मेरा इन्हां नाल मुकाबला जरूर होना ही। अल्लाह पाक फरमांदा जा जोर ला ले, जा जोर ला ले, दुनिया का मैदान खुल लई, उन्ना ते तेरा कदे भी हाथ नहीं पै सकदा जिन्हां दे अंदर रूह तकवे वाली होई, मैं उन्ना ते तेरा हमला कामयाब कदे भी नहीं होवन देंदा जिन्हां दे अंदर तकवे वाली रूह मौजूद होई, जेड़ा तकवा इख्तियार करन वाला होया ओ तैं शैतान दे नेड़े कदे भी नहीं आंदा, भावें शैतान मौलवी दी शकल च होया, भावें पीरां दी शकल दे अंदर होया, भावें सदरां ते वजीरां दी शकल दे अंदर होया, भावें मजहबी ते भावें सियासी होया, होया शैतान जे तकवा मुसलमान इख्तियार कीता उस तकवे वाले मुसलमान दे नेड़े तू नहीं वंजना, उस तकवे वाले मुसलमान तेरे नेड़े नहीं आवना, ते तेरे कंडे ते तेरे हमले दा ओदे उते असर पैदा मैं नहीं होवन देवना। इस वास्ते हर अमल दी रूह अल्लाह अमल दी तौफीक।